40,000 की बिल्ड में आपको क्या क्या मिल सकता है, आज की वीडियो में आपको सब कुछ बताऊंगा। 40,000 के अंदर से आपने 24,000 का पीसी लेना है और 16,000 का ग्राफिक्स कार्ड लेना है। तो जो पीसी होगा वो होगा i5 का 4th जनरेशन, जिसके अंदर के आपको 8GB रैम, 5GB हार्ड और 128GB SSD मिलेगी और ये आपको मिलेगा प्री बिल्ड के अंदर। बाकी जो पीछे बचा है 16,000 रुपए, उसमें हम बाय करेंगे AMD का RX 560 4GB वाला वेरिएंट। अगर आपको ये ना मिले तो आप RX 550 भी ले सकते हैं। ये पीसी आपको काफी अच्छी परफॉर्मेंस देगा। GTA 5 के अंदर हाई सेटिंग्स के अंदर आपको 70 FPS देगा। और अगर आपका बजट इससे कम है या फिर इससे ज्यादा है तो आप हमारे YouTube चैनल विजिट कर सकते हैं। उसके अंदर बहुत सारे रेंज के अंदर पीसी बिल्ड हुए हैं और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।